नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स सोच समझ कर 3 दफ़ा ये पढ़ ले, ओए होए, अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु हाय इलैह। हाय 3 दफ़ा सोच समझ के पढ़। अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला उसके सारे गुनाह माफ़ कर देता है, हाय, चाहे वो मैदान जिहाद से फरार हुआ हो। अल्लाह आप अंदाजा करें पीछे बात क्या रहेगी। अल्लाह यानी इतना बड़ा अगर गुनाह उससे सरजद हुआ है और वो अल्लाह से माफ़ी मांगता है, अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, 3 दफ़ा ये कहता है तो अल्लाह ताला उसके सारे गुनाह माफ़ कर